आज हम बनाने जा रहे हैं पायोनियर। थोड़ा ओल्ड मॉडल पीस है, लगभग 21 साल पुराना होगा। मॉडल नंबर आप देख सकते हैं, पायोनियर VSX 4800। इसमें नो साउंड का इशू है। इसको हमने इसका बैक पूरा खोल रखा है। इसको हम देखेंगे शॉर्टिंग कहाँ है। बेस 2 मीटर 100 ohms। इसका भी बेस 2 मीटर 100 ohms। में भी सेम। फिर ये शॉर्टिंग कहाँ है? शॉर्ट तो कुछ दिखा नहीं रहा है। आउटपुट सेक्शन में शॉर्टिंग नहीं है, फिर भी ये नो साउंड में क्यों है, इसको देखते हैं। हमने इसका बैक कवर खोल रखा है। अभी हम इसके ड्राइवर ट्रांजिस्टर और आउटपुट ट्रांजिस्टर को ज़रा कंपेयर करेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ है। ये है अपना ड्राइवर ट्रांजिस्टर, सॉरी आउटपुट ट्रांजिस्टर है ये। बेस 2 मीटर 100 ohms है। पहले भी हमने आगे से देखा था। बेस 2 मीटर 100 ohms है। इसके ड्राइवर पे आते हैं थोड़ा। ये अपना PNP ड्राइवर है, ये सही दिखा रहा है। और सेकंड जो है ये NPN है, सही है। ये अपना सेकंड चैनल। ये सेकंड चैनल में प्रॉब्लम है। इसका बेस टू कलेक्टर 120 ohms ये नहीं दिखाना चाहिए, क्योंकि इसका जो नीचे वाला हिस्सा है सेकंड, ये आप देख सकते हैं मीटर पे, ये उतना नहीं दिखा रहा है। ये 570 ohms दिखा रहा है मीटर पे, जबकि इसका जो ये फॉल्टी है ये 120 ohms मीटर पे दिखा रहा है। ठीक है, हम इसको चेक करते हैं कहाँ पे प्रॉब्लम है। हमने इसका डायग्राम ओपन कर रखा है। ये इसका आउटपुट है C3281 और ये इसका दूसरा 81302। इसका जो ड्राइवर है हमें बेस और कलेक्टर शॉर्ट दिखा रहा था। अभी हम जो है इसका कलेक्टर, ड्राइवर का कलेक्टर और आउटपुट का कलेक्टर दोनों ओपन करेंगे और चेक करेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ है। 100 ohms का शॉर्टिंग कहाँ पे दिखा रहा है, देखते हैं। अभी आप देख सकते हैं हमने इसके दो ट्रांजिस्टर निकाले हैं, ये फर्स्ट और ये सेकंड।
अभी हम इसको चेक करेंगे। ये सही है। अभी ये शॉर्ट है। आप देख सकते हैं ये जो छोटा वाला ट्रांजिस्टर है ये शॉर्ट है। हम इसको चेंज करेंगे, नया डालेंगे, फिर देखते हैं क्या पोजीशन है। हमने इसका जो है ये छोटे ट्रांजिस्टर थे ये चेंज किया है, आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ इससे रिलेटेड ये भी था, ये भी लीकेज था, इसको भी चेंज किया है। और ये यहाँ से यहाँ एक 47 ओम्स का रेजिस्टेंस है, उसको भी हमने चेंज किया है। ये देख सकते हैं आप, ये दो छोटे ट्रांजिस्टर हैं, इसको चेंज किया है। और ये एक 47 ओम्स का रेजिस्टेंस है वो चेंज किया है। अभी हम इसको ऑन करेंगे और ऑन करके इसका जो है वोल्टेज चेक करेंगे। ऑन किया हमने इसको, इसके बेस पे देखते हैं पहले कितना है, -0.600। और इसके बेस पे +0.400 लगभग। फिर इसका देखते हैं -4.427। और ये है इसका +381। ये जो है इसमें -648.648 है। और इसके अंदर -430.430। ये थोड़ा ज़्यादा है ड्राइव। ज़्यादा क्यों है, इतना होना नहीं चाहिए, 500 के आसपास होना चाहिए। उसको अभी हम चेक करेंगे कि ये ज़्यादा क्यों है। हमने इसके अंदर एक माइक्रो ट्रांजिस्टर, जिसका नंबर आप देख सकते हैं 2603, ये हमने ख़राब पाया है। हम आपको मीटर पे दिखा देते हैं ये ख़राब कैसे है। लीकेज है। ये जो है आप देख सकते हैं इसको, बेस टू इमीटर, उल्टा पुल्टा भी करके दिखा देता हूँ, ये ख़राब है। अब जो है हम इसका वोल्टेज देख लेंगे एक बार। वोल्टेज वाइज जो वोल्टेज ज़्यादा आ रही थी वो ज़्यादा आनी नहीं चाहिए थी। ये आप देख सकते हैं मीटर पे -554। दैट मीन्स कि अभी ये ओके है, वर्किंग है। हम थोड़ा अभी इसमें गाना सुनेंगे, म्यूज़िक प्ले करेंगे। स्पीकर कनेक्ट कर लो ज़रा। Run win over KKR. साउंड परफेक्ट, ओके, वर्किंग गुड कंडीशन। अपना ये पीस अभी रेडी है डिलीवरी के लिए। इसको अभी फिट करेंगे। फिट करके जिन बंधु का है उन्हें हम डिलीवर करेंगे।